देख सकते हैं दोस्तों, चल पा रहा है फुल लीवर गिरा कर। तो हेलो दोस्तों, मैं हूं सूरज। आज हमारे पास है स्वराज 735 3 सिलेंडर का इंजन है। आज हम लोग देखेंगे इस खेत में ये 9 का कल्टीवेटर है और दोनों लीवर को नीचे करके देखेंगे कि हमारा ट्रैक्टर जो है इस खेत को जोत पाता है या नहीं। वही सब कुछ देखने के लिए हम लोग खेत में आ गए हैं ट्रैक्टर को लेकर। और चलिए फटाफट इस वीडियो को शुरू करते हैं, आप लोग वीडियो में बने रहें। तो चलिए भाई शुरू करते हैं इस कल्टीवेटर के साथ। और जो कि नन्हे भाई बैठ चुके हैं ट्रैक्टर पे। भाई 1 मिनट रुको, पहले एक्सीलेटर कम करो। हमें नहीं लगता खींच पाएगा ट्रैक्टर। लगता है खींच के दिखाएगा। खींच लेगा, बिल्कुल खींच लेगा। हमें तो नहीं लगता। खींच के दिखाएगा ये। दोनों लीवर वीडियो में दिखाना पड़ेगा गिराते समय। देख लो, दोनों लीवर देख लो। हाँ, वो एक भी गया, एक गया। हाँ। ओके, लीवर नहीं टच करूंगा, बिना लीवर टच किए मैं खींच के दिखाता हूँ। ऐसा नहीं हो सकता, खींच के मैं दिखाऊंगा। तो चलिए देखते हैं। आरपीएम कितना दे रहे हो? आरपीएम देंगे 1400। 1400, 2 आरपीएम। तो चलिए दोस्तों जो कि आरपीएम भी दे चुके हैं भाई। और कितना नंबर लगाए हो? गियर गियर एक पे हाई में है, एक पे हाई में। ये देखो, तो देख सकते हाई हैं में 1 नंबर हाई में जो कि लगाए हुए हैं। अभी देखेंगे, चलो। ओ तरीकी ओ तो भाई, तो गाइज ट्रैक्टर जो है थोड़ा बहुत दब रहा है और बाकी खींच ले रहा है, जो कि पूरा लीवर गिरा हुआ है। दोनों लीवर गिरा हुआ है, आप लोग देख सकते हैं। जो फार है एकदम बिल्कुल पूरी तरह से कल्टीवेटर धंसा हुआ है। लेकिन मानना पड़ेगा कि स्वराज का पावर कुछ और है। वो तरीकी खींचो खींचो। तो गाइज आज हम लोग यही देखने वाले थे कि हमारा ट्रैक्टर जो है खींच पाता है या नहीं खींच पाता है। देख सकते हैं गाइस कि दोनों लीवर गिरा हुआ है, कल्टीवेटर पूरी तरह से गिरा दिया गया है। फिर भी जो स्वराज 735 है वो खींच ले रहा है पूरी तरह से। तो गाइस ऐसे नहीं मानने वाले हम लोग, पहले दिखाएंगे आप लोग को। पहले लीवर दिखाओ, देख लो लीवर। ये देख सकते हैं दोस्तों, दोनों लीवर गिरा। भाई मानना पड़ेगा स्वराज का। एक्सीलेटर कम करो भाई, मान गए यार। अरे छोटा है अपना, शेर है शेर। मानना पड़ेगा भाई, ये स्वराज में दम है भाई। बहुत अच्छा बहुत अच्छा। भाई बंद कर दो, ट्रैक्टर बंद करो। मानना पड़ेगा भाई, जो है स्वराज शेर है अपना ये। हाँ ये शेर है। दिखने में छोटा है, काम बड़े बड़े करता है। हाँ वो तो मानना पड़ेगा। आज काफी सारे लोग पूछते हैं कि जो कि जुताई करते समय लोग पूरी लीवर नहीं गिराते, लेकिन आज मान गए कि यहाँ पूरी लीवर गिराने पर भी ट्रैक्टर खींच सकता है। खींच सकता है ना, हाँ, मान खींच के गए। दिखा दिया भाई। भाई इंजन हीट उट तो नहीं हुआ? नहीं नहीं नहीं, कुछ नहीं, कोई दिक्कत नहीं है। टेम्परेचर देख लो। हाँ टेम्परेचर दिखा दो, ये देखो कौन सा हीट है, ये देखो। अरे ये तो बिल्कुल नॉर्मल है, अभी तो बढ़ा ही नहीं हुआ, ऐसा लगता है स्टार्ट अभी हुआ है। हाँ, बिल्कुल लोड ना बताया है। अरे मान गए बस। तो चलिए दोस्तों, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए बाय। हमारा यही मकसद था कि आप लोग को दिखा दूं कि भाई ये आखिर कितना पावरफुल होता है। आज दिखा दिया जो कि पावर इसमें है। तो नन्हे भैया ठीक है वो? हाँ ठीक। तो चलिए अगले वीडियो में मिलते हैं, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत, जय जवान, जय किसान। जय